साथियों भारत को अगर 2047 जब देश की आजादी के 100 साल होंगे दो तक विकसित होना है तो भारत को आत्मनिर्भर होना ही होगा आत्मनिर्भर होने के अलावा भारत के पास कोई विकल्प नहीं है 140 करोड़ देशवासियों का एक ही संकल्प होना चाहिए चीप हो या शीप हमें भारत में ही बनाने होंगे इसी सोच के साथ आज भारत का मैरिटाइम सेक्टर भी नेक्स्ट जनरेशन रिफॉर्म्स करने जा रहा है आज से देश के हर मेजर पोर्ट को भांति भांति के डॉक्यूमेंट से अलग अलग प्रोसेस से मुक्ति मिलेगी वन नेशन वन डॉक्यूमेंट और वन नेशन वन पॉट प्रोसेस अब व्यापार कारोबार को और सरल करने वाली है हाल में ही जैसे हमारे मंत्री जी सर्वानंद सोनोवाल जी ने बताया मॉनसून सेशन के दौरान पार्लियामेंट में हमने ऐसे अनेक पुराने कानूनों को बदला है जो तो अंग्रेजों के जमाने से चले आ रहे थे हमने मैरीटाइम सेक्टर में अनेक रिफॉर्म करने का सिलसिला शुरू किया हमारी सरकार ने पांच मैरीटाइम कानूनों को नए अवतार में देश के सामने रखा है इन कानूनों से और इन कानूनों के आने से शिपिंग सेक्टर में পোর্ট গভর্নেন্স মে এক বড় আয়েগা ভারতের প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদী সাম্প্রতিকভাবে সমুদ্র সে সমৃদ্ধি কর্মসূচিতে দেশের সামুদ্রিক খাতের জন্য পরবর্তী প্রজন্মের সংস্কারগুলি ঘোষণা করেছেন এই সংস্কারগুলির লক্ষ্য লক্ষ্য হলো ভারতের সামুদ্রিক খাতকে উন্নত ও উন্নয়নশীল করে তোলা যা দু সালের মধ্যে ভারতকে একটি বিকশিত দেশ হিসেবে গড়ে তুলবে প্রধানমন্ত্রীর বক্তব্য অনুযায়ী ভারতের প্রতিটি বড় বন্দর থেকে জটিল ও বিভক্ত ডকুমেন্টেশন ও প্রক্রিয়া সরিয়ে এক দেশ এক ডকুমেন্ট এক দেশ এক বন্দর নীতিমালা কার্যকর করা হবে যা বাণিজ্য ও ব্যবসাকে সহজ করবে এছাড়াও সামুদ্রিক নিয়মাবলী বলিতে পুরাতন উপনিবেশিক আইনগুলি সংস্কার করে পাঁচটি নতুন সমুদ্র আইন প্রবর্তন করা হবে যা শিপিং এবং বন্দর শাসনে পরিবর্তন আনবে এই ছিল এই মুহূর্তের আপডেট সঙ্গে থাকবেন চ্যানেলটি সাবস্ক্রাইব করে ধন্যবাদ